आज हम आपको श्वास, खांसी, दमा, कफ के बारे में विस्तार से बताएंगे। आजकल लोग श्वास के बहुत मरीज आ रहे हैं। नज़ला, सांस, खांसी, दमा, हिचकी, कभी सूखी खांसी, कभी गीली खांसी, कभी पुराना कफ हो, कभी नवीन कफ हो, है ना। और कभी श्वास के दौरे पड़े हुए लोग मेरे पास आ रहे हैं। तो मैं इन सबके लिए ऐसी दवा बता रहा हूँ, क्योंकि बरसात का समय और जाड़े का भी समय आ रहा है, तो इसमें सभी लोगों के लिए बड़ा लाभप्रद रहेगा। इसको आप बना लें घर पर, ये कोई बड़ा कठिन मामला नहीं है, बहुत आसान है और सब घटक आसानी से मिल जाते हैं। इसमें एक काम करें आप, 5 सेर छोटी कटेरी के छोटे छोटे टुकड़े करके 25.5 सेर 8 तोला जल में पका लो, और जब चौथाई जल रह जाए तो छान कर उस काढ़े में गिलोय, चव्य, चित्रक, चित्रक का मूल त्वक, नागरमोथा, काकड़ा सिंगी, पीपल, काली मिर्च, सौंठ, जवासा, भारंगी, रासना और कचूर, ये सभी 4-4 तोले ले लो। और फिर नोट कर लो आप इसमें क्या क्या घटक पड़ने हैं। 5 सेर छोटी कटेरी, 25.5 सेर और 8 तोला पानी में उबालो, उसका क्वाथ बना लो, और क्वाथ बना के जब चौथाई जल रह जाए तो उसको छान लो, और उसका जो कूड़ा कबाड़ा है उसे निकाल के बाहर फेंक दो। अब वो जो काढ़ा रह गया है उसमें गिलोय, चव्य, चित्रक की जड़, नागरमोथा, काकड़ा सिंगी और आपका पीपल, मिर्च, सौंठ, जवासा और भारंगी, रासना और कचूर, ये हो गए 12 चीज। इनको 4-4 तोला डाल करके तैयार रखो, और उस काढ़े की चाशनी बनाओ 1 सेर मिश्री में, और उसकी चाशनी बना करके उसमें तिल का तेल और गाय का घी 32-32 तोले डालो, और तब इस चूर्ण को उसमें मिला दो, है ना। और 1 सेर मिश्री का जो तुमने चाशनी बनाई है उसे से मिला दो, और उसे गर्म करो, और गर्म करने के बाद जब ठंडा हो जाए तो उसमें 32 तोला शहद और 32 तोला देसी नहीं 32 तोला उसमें तिल का तेल और 32 तोला आपका गाय का घी डाल के चूर्ण मिला दो। तो ठंडा होने पर उसमें 32 तोला शहद, 16 तोला बंसलोचन और 16 तोला पीपल का चूर्ण मिलाकर रख लो। ये आपका एक अवलेह तैयार हो गया, जो सभी प्रकार के कफों को, सभी प्रकार की खांसी को, सभी प्रकार के श्वास को, दमा को, टीबी को, है ना, हिचकी को, ये बिल्कुल ठीक कर देगा और आपको बहुत राहत मिलेगी। और जो लोग श्वास और दमा से परेशान हैं उनके लिए तो ये अमृत मानो। और इसकी जो वो है मात्रा, तो 1 से 2 तोला सुबह शाम आप लीजिए। गर्म पानी से ले सकते हो, इसे दूध से भी ले सकते हो। तो आप इसे लीजिए तो आपको निश्चित रूप से आराम मिलेगा। ये बहुत महत्वपूर्ण दवा है, इससे बहुत लोग लाभान्वित होंगे। तो इसे आप बना सकते हो। अगर कोई नहीं लिख पाया हो तो फिर लिख लो। इसमें मैंने बताया 25 किलो छोटी कटेरी होती है, छोटे छोटे टुकड़े करके 25.5 सेर और 8 तोला जल में पकाओ। चौथाई रहने पर उसे छान के उस काढ़े में ये 12 चीज मिलाओ। इसमें गिलोय, चव्य, चित्रक की जड़, नागरमोथा, काकड़ा सिंगी, पीपल, मिर्च, सौंठ,
जवासा, भारंगी, रासना और कचूर, ये 4-4 तोले मिलाने हैं और 1 सेर मिश्री की चाशनी बना के और इन सब को तिल के तेल में और गाय के घी में 32-32 तोला मिला के और उसे गर्म करो। जब ठंडा हो जाए तो उसमें 32 तोला शहद, 16 तोला बंसलोचन और 16 तोला पीपल का चूर्ण मिलाकर और उसे, ये आपका तैयार हो गया अवलेह। और ये अवलेह बहुत ही लाभदायक है, आप इसको प्रयोग करके देखें, आपको बहुत आराम आएगा और आपका यहाँ आना बच जाएगा। कफ और खांसी और जुकाम के बारे में मेरे पास आते हो आप भाग भाग के, तो आप अपने वहाँ खुद ही इसको बनाकर और अपने रोगों को भगाइए। धन्यवाद।